आपने कभी कोशिश की अपनी आंखें बंद कर छींकने की? स्पॉइलर अलर्ट, आप नहीं कर सकते हो, पर क्यों? आज का टॉपिक है व्हाई वी क्लोज आईज बाय स्नीजिंग, मतलब छींकते वक्त आंखें बंद क्यों होती है। और ये हर एक इंसान के साथ होता है। पुराने जमाने में लोग कहते थे कि छींकते वक्त आंखें इसलिए बंद होती है ताकि आंखें बाहर ना निकल जाए, बट ऐसा कुछ नहीं है, इट्स टोटली फेक। रियल साइंस ये है कि एक इनवॉलेंट्री रिफ्लेक्स है। जब हम छींकते हैं तो दिमाग फेशियल मसल्स को सिग्नल भेजता है और उसमें हमारी आईलिड्स भी आती है। ये हमारे बॉडी का तरीका है आंखों को नाक से निकलने वाले जर्म्स और बैक्टीरिया से बचाने का। तो बेसिकली आपका दिमाग आपकी आंखों को प्रोटेक्ट कर रहा है। क्या आपने कभी ट्राई किया है आंखें खोली करके छींकने की? कमेंट में बताओ।